Today I am going to make a new video, so please whatever. Assalamualaikum people, this is Salman here again. I hope you guys are doing good. सर सबसे पहले तो माजरत वो इस वजह से क्योंकि वीडियो जो है वो काफ़ी देर से आई है। उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि अगर आपने मेरी फ़र्स्ट वीडियो देखी हो तो उसमें मैंने बताया था कि मुझे कुछ पार्ट्स चाहिए और पार्ट्स आने में टाइम लगा। फाइनली मेरे पास जो है वो मेरा पहला पार्ट आ गया। थंबनेल से आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि ये क्या चीज़ है। बेसिकली इट्स स्टीयरिंग व्हील। मैंने इसको ओपन कर लिया, लेकिन मैं आप लोगों के सामने एक बार इसको दोबारा जो है वो अनबॉक्स करूँगा। मज़े का स्टीयरिंग है, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो इसमें वो मज़े की नहीं है। इसकी अपीयरेंस जो है वो कोई इतनी मज़े की नहीं लगी मुझे। सो व्हाट आई एम गोना डू टुडे इज़ आई एम गोना मेक सम चेंजेस इन इट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखो तो इट्स सूड स्टीयरिंग व्हील, स्पार्को का है ये। अगर आप इसकी अपीयरेंस देखें तो इट्स अ डीप डिश स्टीयरिंग व्हील और ये 6 होल यूनिवर्सल फिटिंग के साथ होता है। अब अकेला सेपरेट ये नहीं आया, इसके साथ एक और चीज़ आई है, दैट इज़ दिस NRG की हब। सो दिस इज़ द हब और इसके साथ ये कुछ चीज़ें हैं इसकी। सबसे पहले अगर मैं आपको दिखाऊँ तो दिस इज़ द हब। इट्स जस्ट लाइक अ बॉस हब, लेकिन ये काफ़ी स्लिम है। आप सबको तो पता होगा इस तरह के जितने भी स्टीयरिंग व्हील्स हैं 6 होल्स वाले वो किस तरह फिट होते हैं। तो बेसिकली ये आपके स्टीयरिंग गाड़ी के स्टीयरिंग कॉलम पे लगता है और उसके बाद आप इसको इसके ऊपर बोल्ट्स से लगा देते हैं। यस, ये अलाइन हो रहे हैं, दैट इज़ गुड। ओके कूल। अच्छा, अब मैं स्टीयरिंग व्हील चेंज क्यों कर रहा हूँ? क्या बोला तूने? स्टीयरिंग व्हील इस वजह से मैं चेंज कर रहा हूँ क्योंकि आई ऑलवेज वांटेड टू गो विद दिस काइंड ऑफ स्टीयरिंग व्हील। चलो ठीक है, मैंने रिसेंटली जो है वो इसमें M सीरीज़ का जो BMW में स्पेसिफिकली आता है, अगर आपने मेरी जो फर्स्ट वीडियो वो देखी हो तो उसमें मैंने गाड़ी का सारा इंटीरियर दिखाया। स्टीयरिंग बहुत अच्छा है, उसकी ग्रिप वगैरह, उसकी कंफर्ट लेवल बहुत अच्छा है, लेकिन मैं शुरू से ही इस टाइप का स्टीयरिंग व्हील चाहता था। ठीक है, स्टीयरिंग व्हील में चेंज क्या करना, अगर आप लोग ये देखो यहाँ पे स्पार्को लिखा हुआ है, उसके अलावा इस पर ये वाइट लाइंस हैं जो कि इंटीरियर के साथ मेरा नहीं ख्याल अच्छी लगेंगी और वैसे भी बड़ा अजीब सा लग रहा है। व्हाट आई एम गोना डू इज़ आई एम गोना फिल इट अप और ये लाइंस जो हैं इनको रिमूव करने की कोशिश करूँगा। अच्छा बॉयज़, बिफोर आई प्रोसीड एनी फर्दर आई वुड लाइक टू शो यू अ कपल ऑफ मोर स्टीयरिंग व्हील्स आई हैव राइट नाउ। मज़ा आया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको दिखाता हूँ इसका ओरिजिनल स्टीयरिंग दैट एक्चुअली केम इन दिस कार। सो दिस इज़ एक्चुअली अ 4 स्पोक स्टीयरिंग व्हील। BMW 316 और 318 में ये ओरिजिनल आता है। ठीक है, मैंने स्टीयरिंग चेंज क्यों किया? फर्स्ट ऑफ ऑल ये काफ़ी छोटा था। ठीक है, दूसरा ये कि मैं इसको काफ़ी देर से यूज़ कर रहा था और इसकी शक्ल देख देख के मैं बोर हो गया था। तो दैट्स व्हाई एक्चुअली स्विच टू द M3 स्टीयरिंग व्हील जो भी गाड़ी में लगा हुआ है। ठीक है, बड़ा खूबसूरत है, इससे थोड़ा सा छोटा है वो, और मैं उसे क्यों चेंज कर रहा हूँ क्योंकि आई ऑलवेज वांटेड टू गो विद दिस वन। ठीक है, डीप डिश स्टीयरिंग व्हील से जो है वो मज़ा ही हो रहा है और प्लस पॉइंट जो है वो इसका वो ये है कि इस पर जो लेदर है वो स्वेड है, तो दैट एक्चुअली इज़ रियली गुड टू फील, टू टच इट। इसके अलावा भी मेरे पास कुछ स्टीयरिंग व्हील्स पड़े हुए हैं। दिस वन इज़ एक्चुअली फ्लैट सरफेस स्टीयरिंग व्हील, 6 होल है। ठीक है, और ये भी इस हब के साथ जो है वो अटैच हो जाएगा। और ये अगर आप देख सको तो दिस इज़ एक्चुअली अ स्लिम हब। मैं ये वाला स्टीयरिंग क्यों नहीं लगा रहा, वो इस वजह से नहीं लगा रहा क्योंकि एज ए सेट के आई ऑलवेज वांटेड टू गो विद द डीप डिश स्टीयरिंग व्हील। ठीक है, प्लस इसमें जो स्टिचिंग है वो रेड कलर की है और इसमें रेड कलर की स्ट्रिप भी है, सो दैट इज़ गोना लुक रियली गुड। उसके बाद इस स्टीयरिंग की मैं बात करूँ तो दिस इज़ एक्चुअली अराउंड 14 इंचेस। ठीक है, और इसका जो लेदर है वो भी स्वेट टाइप ही है और दिस इज़ एक्चुअली इटालो लेंथी, मेड इन इटली। फ्यूचर में अगर हम चाहें तो इसको भी यूज़ कर सकते हैं, दैट इज़ अ गुड आइडिया एज वेल।
एक और स्टीयरिंग व्हील मेरे पास पड़ा हुआ है which was actually a gift from one of my really good friend Abdul Rahim. This steering wheel specifically जो है वो E30s और पुरानी BMWs like early 80s और mid 80s तक जितनी BMWs आई हैं या उनसे पहले आई हैं उनमें यूज़ होता है, ठीक है। ओरिजिनल मोमो विद वुडन टेक्सचर और इसमें लेदर है। मैंने ये वाला स्टीयरिंग यूज़ क्यों नहीं किया? फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी तो कंडीशन जो है वो काफ़ी ख़राब हुई हुई है, और सेकेंडली ये कि इसकी ये जो हब है इसमें फ़र्क है। E36 की और पुरानी BMWs की जो हब है, स्टीयरिंग कॉलम बेसिकली जिसमें फिट होता है, उसमें फ़र्क है। अरे कहना क्या चाहते हो? इसकी वजह से मैंने इसको उस पर लगा नहीं सकता। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं कोई वीडियो बनाऊँ इसको रीस्टोर करने की, कि आप अगर लेट सपोज आपके पास कोई स्टीयरिंग व्हील है लेदर वाला जिसमें वुडन टच भी है, और अगर आप देखना चाहते हो कि उसको कैसे रीस्टोर किया जा सकता है, तो जस्ट लेट मी नो इन द कमेंट्स एंड आई विल मेक अ वीडियो ऑन दिस एज वेल। इस स्टीयरिंग की एक और बात मैं बताऊँ आपको। सो दिस इज़ एक्चुअली अ यूनिवर्सल फिटिंग एज वेल। जैसे कि आप देख सकते हो कि इसके पीछे हब है। दैट मीन्स अगर मैं इसका ये हॉर्न वाला हिस्सा जो है रिमूव करूँ तो बेसिकली इसके नीचे भी 6 होल्स हैं, ठीक है। तो आई कैन एक्चुअली पुट इट ऑन दिस हब जो कि मेरी गाड़ी पे फिट होगी, और उसके ऊपर ये स्टीयरिंग व्हील लग सकता है, ठीक है। और उसके ऊपर हम मतलब मज़ीद चाहें तो ये भी लगा सकते हैं, अगर हम ऐसे चाहें तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, स्टीयरिंग पे काम शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ और गुडीज़ दिखा दूँ जो कि स्टीयरिंग व्हील के साथ आई थी बेसिकली। तो दिस इज़ द हॉर्न जो कि स्टीयरिंग के दरमियान में लगता है इस तरह करके, ठीक है। और ये कुछ वायरिंग है, और ये इसकी सेंटर हब है। अगर आप चाहें तो इस पर लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसके बगैर यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अब सीन ये है कि स्पार्को का जो ये लोगो है ये मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह क्या सीन है। तो व्हाट आई एम गोना डू इज़ आई एम गोना रिमूव इट एंड आई एम गोना यूज़ अ BMW लोगो ऑन इट। मज़ा आया। जो कि मैंने ऑर्डर किए हुए थे, और ये इस पर बिल्कुल फिट आ जाएगा एंड इट्स गोना लुक रियली कूल। तो दिस इज़ माय गेम प्लान। शाबाश बेटा। ये लाइनें मिटाते हैं और इसको फिल करते हैं और फिर देखते हैं कि कैसा लगता है ये। सबसे पहले लाइनें मिटाने के लिए सिंपली व्हाट आई एम गोना डू इज़ आई एम गोना यूज़ अ सैंड पेपर। 1500 या 2000 नंबर का सही रहेगा, ठीक नहीं रहेगा देखी जाएगी जो भी होगा। अबे साले। तो मेरे पास सैंड पेपर ऑलरेडी यहाँ पे हैं, और मैंने उनको एक्चुअली वाटर डिप किया हुआ है ताकि वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो दीज आर एक्चुअली यूज्ड वन, तो ये बिल्कुल लाइक दे आर जस्ट लाइक पेपर। सो लेट्स ट्राई। यार 1500 वाले पेपर से तो कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। मुझे था कि इट्स जस्ट गोना लाइक वर्क फाइन। तो मैं थोड़ा सा जो है वो मोटी ग्रेड वाला सैंड पेपर यूज़ करूँगा। आई एम गोना यूज़ अ 320 ग्रेड सैंड पेपर ऑन इट एंड आई एम गोना सी इफ इट्स गोना वर्क। ये तो पेंट उतार रहा है, कोई चक्कर नहीं। मुझे लग रहा पता क्या सीन है। They actually put a tape on it or they actually sprayed on this whole aluminum area. तो इसकी वजह से जैसे ही मैंने वो पेपर मारा उस पर, तो उस पर थोड़े से स्क्रैचेस पड़ गए, ठीक है। तो सिंपली आई एम गोना फिल इट अप एंड आई एम गोना स्प्रे पेंट इट व्हिच इज़ गोना वर्क एब्सोल्युटली फाइन। तो इसको फिल करने के लिए सबसे पहले मैं एक सिंपल सी चीज़ यूज़ करूँगा, दैट इज़ अ डीकोपटीन, हम इसे कहते हैं अपनी देसी ज़ुबान में। आई एम जस्ट गोना यूज़ इट टू फिल दिस स्पार्को लोगो अप। उसके बाद आई एम गोना स्प्रे पेंट इट इन ब्लैक, और उसके बाद देखते हैं कैसा लगता है ये, ठीक है। तो आई एम गोना ग्रैब माय स्क्रैपर। ओह शूट, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये डीकोपटीन है बेसिकली। ये यूज़ होती है जब गाड़ी पे आप पेंट करवाते हैं ना, तो उस पर अस्तर लगता है, ठीक है। अस्तर के बाद जो उस पर छोटे मोटे टक वगैरह रह जाते हैं ना, तो वो ये डीकोपटीन यूज़ करते हैं उसके लिए। तो इसके लिए किसी हार्डनर की ज़रूरत नहीं होती। यू जस्ट हैव टू टेक इट एंड यू जस्ट हैव टू लाइक पुट इट ऑन वेयर यू वांट इट, और उसके बाद यू जस्ट हैव टू वेट इट फॉर लाइक 5-10 minutes and you're good to go. So this is how I'm gonna fill it up.
थोड़ा थोड़ा लगाऊंगा मैं, ठीक है, ताकि ओवरफ्लो ना हो और इजी रहे। अभी मैंने ये लगा दी है और आई एम जस्ट गोना वेट लाइक 5-10 मिनट्स ताकि ये खुश्क हो जाए, ठीक है। उसके बाद आई एम गोना यूज़ दिस 1500 ग्रेड सैंड पेपर टू रिमूव द I need एक्सेस पटीन और पट्टी और whatever you call it। तो अभी ये फ़िलहाल मैंने लगा दिया। नाउ आई एम गोना वेट 5-10 मिनट्स। 15 minutes later. 15-20 मिनट गुजर गए हैं। बेसिकली बीच में लाइट चली गई थी तो मैं लेट गया था। एनीवे पटीन मैंने लगा दी थी और अब मैं इसको जो एक्सेस जो पटीन लगी हुई है इस पर वो मैं मिटा दूँगा बाई यूजिंग 1500 ग्रेड सैंड पेपर। तो लेट्स सी हाउ इट कम्स आउट। अभी मैं इसको चेक कर रहा हूँ लेकिन अभी भी इसमें ना थोड़ा सा वो गैप है। तो मैं अब करूँगा इसको थोड़ा सा मज़ीद रब और इसके ऊपर मैं एक कोट और लगा दूँगा इसका। उसके बाद आई एम गोना वेट फॉर लाइक 10-15 मिनट्स अगेन और उसके बाद देखूँगा कि कैसी इसकी फिनिशिंग आई है। आफ्टर 15 मिनट्स ये काफ़ी खुश्क हो गई हुई है और अब मैं दोबारा इसको 1500 के रेगमाल से रब करूँगा। और इसको मैं तब तक रब करूँगा समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? जब तक मुझे ये जो स्पार्को लिखा हुआ है अपने फिंगर नेल से फील ना हो। आई थिंक इट्स ऑलमोस्ट डन। तो मैं इसको चेक करता हूँ, इसको पहले सबसे पहले साफ़ करके और उसके बाद देखता हूँ कि इफ़ आई कैन फील दिस रिटन स्पार्कल विद माय फिंगर नेल। तो यस आई कैन, हल्का सा फील हो रहा है लेकिन इतना नहीं हो रहा। आई कैन स्टिल फील इट विद माय फिंगर नेल कि यहाँ पे कुछ चीज़ है। तो डेफिनेटली इट्स गोना पॉप अप व्हेन वी गोना पेंट इट। तो व्हाट आई एम गोना डू इज आई एम गोना पुट एन इक्वल लेयर ऑफ पटीन ऑन दिस और फिर देखते हैं कि कैसा लगता है। तकरीबन 15-20 मिनट से ज़्यादा ही हो गया इसको, आई बिलीव। यस, तो अब मैं इसको दोबारा रब करूँगा और लेट्स सी हाउ इट कम्स आउट। आई होप कि अब हमें दोबारा इसको ना लगाना पड़े, कुछ भी दोबारा कोटिंग ना करनी पड़े। So guys, so finally I am on a point where I cannot feel this Sparco logo anymore. शाबाश बेटा।
but I am just for the safe side gonna smooth it out a bit more. तो उसके बाद देखते हैं कि क्या रिजल्ट है. ठीक है, आई थिंक इट्स गुड टू गो बिकॉज अगर आप लोग भी देखें तो लाइट में आप लोगों को कोई रिफ्लेक्शन नहीं नज़र आ रहा होगा. आई कैन नॉट एक्चुअली फील एनीथिंग with my fingernail as well, so we're good to go. So the next step is to wrap all this leather or suede, whatever it is, or then I'm gonna paint it. And before painting anything, just make sure your surface is clean, otherwise the paint is not gonna work as it is supposed to do. So ये कुछ चीज़ें होती हैं जिनका ध्यान रखना पड़ता है हमें. Anyway, let's start. Like this. Okay, we're good to go. So let's grab our spray can and let's just go ahead and spray. I will be using this Food Panda wala shopper as a mat. Sir, ₹250 wala spray pen. Whenever you're going to paint, just make sure, especially with this spray pen, just make sure to do light coats first. And after that you can go hard. Toba. ठीक हो गया. पहला कोट काफ़ी है इतना. और यार यहाँ पे क्या शूट, यहाँ पे एक स्क्रैच आ गया. You guys can see it. स्क्रैच नहीं, डेंट आया हुआ है. What the fuck यार. No, God! कैसे है? चलो खैर, I'm gonna cover it the other way. I'm just gonna leave it for like 15 minutes. It's been like 15 minutes and I'm gonna do my second coat. Okay, so ये वाला भी कोट भी जो है वो लाइट कोट होगा और बेसिकली दिस इज अ मैट ब्लैक. तो it's gonna give it a matte black finish. So I'm gonna make sure कि जितनी जगह है वो सब कवर हो. It's already coming out really good. और ये दूसरे तीसरे में काफ़ी ज़्यादा जो है वो बेहतर हो जाएगा. स्पार्को हल्का सा नज़र आ रहा है बट आई हैव सम अदर प्लान्स. तो मैं बताता हूँ इसको फिक्स करके ना. मैंने इसको ज़्यादा मज़ीद नहीं छेड़ना. आई एम गोना पुट अ स्टिकर ऑन इट. एक्चुअली आई विल शो यू गाइस लेटर. तो लेट्स वेट. It's been 15 more minutes again और I'm gonna do one more coat on it. This is going to be heavy one. तो इसको मैं ज़रा दबा के क्या बोला तूने? भर भर के लगाऊंगा. I'm just gonna make sure that each and everything on the steering wheel is covered. Alright people, so I'm gonna do one last coat on this one. It actually came out really good and the finished product would be really good as well. Sparco भी ठीक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, मतलब इतना बुरा नहीं लग रहा. ठीक है, but I'm gonna put a sticker on it so it doesn't matter.
One last coat and we're good to go. This is going to be a heavy one as well. I'm gonna wait 15-20 more minutes. Last coat भी इसका हो गया और it came out really good. There are some imperfections, but we don't have to worry about that. Anyway, I'm gonna remove this wrap and let's see how it looks. This is how it looks after paint. चलें अब इसका लोगो लगाते हैं दरम्यान में हॉर्न वगैरह और let's see how it looks. I'm going to use a broken knife cutter for this. Just put it under it and just peel it off. Cool. So this is the new BMW logo sticker. Peel it off, put it there. You actually don't have to center it because ये किसी भी direction में लग जाएगा, so you don't have to worry. बाकी I'm gonna put it there like this. Oh damn. On top of it, I am going to add this. मैं भी इसके प्रॉपर स्क्रूज वगैरह नहीं लगाऊंगा और एक और सैड पार्ट है वो ये है कि फ़िलहाल में हम इसको गाड़ी में इंस्टॉल नहीं करेंगे। उसकी वजह ये कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पहले सारे पार्ट्स जमा करूँगा जो भी मुझे पार्ट्स चाहिए, जिसमें हेडलाइट्स हैं, जिसमें पंपर्स हैं, दरवाज़ों की सारी चीज़ें हैं, फिर उसका रैप आएगा और इस तरह की सारी चीज़ें। सो वंस आई एम गोना कंप्लीट ईच एंड एवरीथिंग, उसके बाद हम जो है उसकी फिटिंग शुरू करेंगे हर चीज़ की। मज़ा आया। There is one more thing we can do. We can actually put this on top of it. इससे लुक कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वैसे क्लीन लुक जो है वो मुझे ज़्यादा अच्छी दिखती थी। एनीवे फॉर द टाइम बीइंग आई एम गोना पुट इट लाइक दिस और फिर देखते हैं कैसा लगता है। So it looks good. Now comes the best part, and that is putting a sticker on. ये मैंने स्टिकर बनवाए थे अपने नाम के और this is what I'm gonna put here, like right here. और उम्मीद करते हैं it looks good. Now the thing is, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये स्टैम्प गंदा लग रहा है काफ़ी, ये चीज़ जो इसका लेदर है, तो आप इसको क्लीन कैसे कर सकते हैं। तो यार सिंपल सी चीज़ है, ये किसी भी शू स्टोर पे ये मैंने बाटा से लिया था, ऑल कलर्स के लिए है। आप इसको इस पर स्प्रे करके और सिंपल सा एक ब्रश जो कि इस तरह का होता है, तो मैं यही यूज़ करूँगा। और अगर मैं ख़ाली ये ही यूज़ करूँ तो इससे भी ये काफ़ी क्लियर हो जाएगा, काफ़ी साफ़ हो जाएगा। हो सकता है मुझे वो यूज़ करने की ज़रूरत ही ना पड़े। As you can see,
It's coming out really, really, really good. But just for the safe side, I will spray it on it as well. I will just spray this on brush. खूबसूरत स्टीयरिंग हो गया हमारा तैयार और मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, पता नहीं आप लोगों को अच्छा लग रहा है कि नहीं। अगर अच्छा लग रहा है तो गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। Please Sarapakarai. Okay, thank you.